नेक्स्ट रिपेयर ऑफ कॉन्क्रीट, नेक्स्ट टॉपिक इज, मैंने रिपेयर के पहले ये नॉन डिस्ट्रक्टिव बिहेवियर NDT पढ़ाना था। हाँ यस, नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग, वॉट इज मेंट बाय नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग? सपोज समटाइम्स ये स्ट्रक्चर इज देयर, यू वॉन्ट टू नो द हेल्थ ऑफ दैट स्ट्रक्चर, दैट मीन्स हाउ मच स्ट्रेंथ इज स्टिल लेफ्ट। सपोज दैट स्ट्रक्चर इज कंस्ट्रक्टेड 20 ईयर्स आर 30 ईयर्स एर्लियर, सो यू वॉन्ट टू नो द स्ट्रेंथ ऑफ दैट स्ट्रक्चर एंड यू वॉन्ट टू मॉनिटर द हेल्थ ऑफ दैट स्ट्रक्चर टूडे, सो दैट यू कैन डिसाइड वॉट इज द कंडीशन ऑफ द ड्यूरेबिलिटी एस्पेक्ट्स एक्सेट्रा। सपोज यू डोंट वॉन्ट टू डिस्टर्ब दैट ब्रिज, यू डोंट वॉन्ट टू डिस्टर्ब दैट मल्टी स्टोरी बिल्डिंग, बट यू वॉन्ट टू नो दी whatever the portion left regarding the strength or durability aspect. Suppose for best example is national fertilizer chimney. National fertilizer chimney is around 100 meters height. Its diameter is 25 meters dia and 100 meters height. Two chimneys are there nearby JP College. Recently, one consultancy letter is received by the department. They want to know that how much compressive strength is still left in that chimney. That means their motto is whether that chimney is dismantled at one day in the without notice. So they want to know the what is the strength left in that tall high rise structure. And similarly, they want to know the some industry building is also there, some shed is there. In that also the roof slab, how much compressive strength or flexural strength still left in that. And they want to one more building they came to notice that one foundation is also because of the nitrogen ingress, the foundation is also deteriorated. So they want to know that how much rod thickness, that means the reinforcement thickness of the rod is deteriorated. Suppose at that time they have used the 20 mm. But today they found that only 14, 15 mm are still left. Okay, that also the corroded bars. So they want to know that in all the stages, what is the strength left? They want to health monitor. At that time, you don't want to, suppose in case of the concrete cube, what you are generally doing, suppose you are taking that cube and you are putting under the compressive machine, compressive CTM machine or UTM machine, and physically you are applying the load. And what are the failure load you are noting down, and the load divided by area will give you the stress, that means compressive strength or stress. Okay, so you are destroying the material, but now I don't want to destroy the material. There are the some methods which you can find out, by using that you can find out the compressive strength or some related aspects. That means for example this rebound hammer test, and second one is Pundit, Paltrow ultrasonic velocity, you know, Pundit test. That means if this is the velocity, this is the compressive strength. This is the rebound number, this is the compressive strength. That means ready-made curves are available. Okay, na? Non-destructive tests, let we see one by one. Suppose a bridge, you want to know the how much flexural strength is still left in that bridge. Suppose nearly Avan bridge near to our college, one Avan bridge is recently, they are dismantled because only a 2-3 newton per mm square is still left in that bridge. So they have forcefully dismantled that that bridge, and they have constructed a new highway bridge. So they want to know the proper health of that bridge. Okay, non-destructive test. Okay, variability in the properties of the concrete are due to the variability in the constituent materials. That means property of concrete is mainly depending upon the materials you are used and the workmanship and batching, mixing, placing, compaction, curing, and natural agencies. That means chloride, sulfates, nitrogen, ingress of the harmful water, etc. That means the building, suppose if you are constructed at Visakhapatnam, the building is constructed at Guna, both are different, even though both are M40 grade buildings, because Visakhapatnam is in the seashore. So because of the ocean waves, the ocean environment, that is the critical environment, that means because the building will be deteriorated very earlier than the Guna. So that means
the strength and the control cubes at the different from the actual strength of the concrete in the structure. The strength of the control cubes is different from the actual strength. Suppose for best example, I will give you one example. Suppose if you went to the showroom, you know, a bike showroom, if you went, you will ask that, sir, what is the mileage of that bike? He will tell you that, 70 kilometers per liter. Oh, you feel very happy. Okay, 70, 80 kilometers, matlab, this is a very good mileage. But while you are purchasing that bike, and if you run in the town conditions, city conditions, only 40 kilometers mileage is giving. Then once again, you are went back and asked to the showroom person, why, sir, you told me that 80 kilometers per liter, but actually it is giving only 40 liters. Why it differs? Like that, you may ask a question. Then actually both are correct. That means you are telling correct and that person is also telling correct. Actually, that person is telling ideal condition. Ideal condition means what? Suppose if you pour the 1 liter of the diesel petrol in the bike and without load, that means without load, just he will count the number of rotations of that wheel and perimeter of the wheel. Okay, so the mileage is 80 kilometers. But in real field, in real situation, what you are doing? In that bike, three persons are sitting, you and your friends, two friends are sitting on the bike, and you are applying the gears. That means up to some extent, you are running the bike up to first gear, after that second gear, and there bike, you are bringing it to the zero. That means after that, you are raising suddenly and reducing, decelerating suddenly, and a lot of feedbackers, lot of potholes, and a lot of friction between the tire and wind pressure, and opposite to wind is blowing against. That means he said only the ideal condition. Only simply he poured it and he will apply the only fourth gear and the perimeter multiplied by the number of rotations. It will give the, for example, 80 kilometers length for 1 liter. That is correct. Ideal condition, he said. That means without load and without air, opposite air, and without friction between the tire and road, and there is no gear change. In that condition, he said right. That means 80 kilometers. But here, really, it only give you a 40 kilometers. So similar way, here is the strength of the control cube is different from the actual strength of the concrete in the structure. Suppose today you are casting a slab outside. Suppose JP College, if you girls hostel, you are casting a slab. But that slab, you are pouring the M40 grade concrete. Okay. Along with that concrete slab laying down, you are casted in three cubes. That three cubes, you are submerged under the water for 28 days and tested. Suppose 42 Newton per mm square. So cube is under the control condition. That means you are submerging water. That means curing water is 27 plus or minus 2 degrees. And everything under control, laboratory condition. But real field, in that big structural laying time, the workmanship, the materials, and the batching time, and mixing time, and compaction time, lot of people will neglect. That means, suppose properly not compacted, the persons is not skilled persons, mixing is not done properly. Suppose batching, that means weight of the coarse aggregate, weight of sand, weight of cement, they are not proportionately casted. Okay. And the compaction is done rightly and the curing is not appropriate. Okay, placing is also not completely. That means because of the honeycombed structure, because of the reinforcement, then this cube strength never be a structural concrete strength, because you are actually laboratory conditions are most quality controlled concrete. That means in the laboratory condition, everything will be under control, including weather, atmosphere also. You will completely jo atmosphere mein matlab curing karna chahiye wohi atmosphere mein environment mein curing kar, but outside building ko to pora dubaoge nahi hai, concrete submergence nahi karoge, only ponding karoge, tarai karoge hafta mein ek bar, fir iske baad bahar building ko thodi der thand lagega, thodi der temperature badhega, thodi der alternate wetting and thawing. So the strength of the control cubes be never be a strength of the concrete structure. There is a light difference. Loading of the concrete structure is cumbersome, and a test on the core drilled from the structures give the true measure of the strength of the concrete.
but leaves the structural damage. Suppose you want to know the actual structural concrete member compressive strength, then you have to drill the some cores. That means core मतलब suppose एक diamond core cutter रहते हैं, वो core cutter से वो slab का मतलब sampling निकाल दीजिए. ये वेरी 10-10 मीटर्स दूर में एक एक कोर कट कर दीजिए. वो कोर को लेबोरेटरी में लेके आ जाइए. लोड डिवाइडेड बाय एरिया, डायमीटर ऑफ द कोर यू नो, फॉर एग्जांपल 10 सेंटीमीटर डायमीटर कोर कट किया, पाई डी स्क्वायर बाय 4 एरिया आ गया, फिर लोड कितने ले लिया. सो एक्चुअली स्ट्रक्चर्स का जो कोर कट करके लेके आके उसके ऊपर टेस्ट कर ले. बट नॉर्मली व्हाट यू आर डूइंग दैट एक क्यूब 3 क्यूब्स कास्ट कर रहे हैं लेबोरेटरी कंडीशन में, मतलब सेम M40 ग्रेड कॉन्क्रीट सेटिस्फाइड, देन यू आर सेइंग दैट यस द मटेरियल स्ट्रेंथ इज 40 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर मोर देन, सो यू कैन यूज दिस कॉन्क्रीट. बट आउटसाइड फील्ड बिकॉज ऑफ द पुअर वर्कमैनशिप, पुअर मटेरियल बैचिंग, पुअर कॉम्पैक्शन एक्सेट्रा एक्सेट्रा, इट शुड नॉट नेवर गिव यू द 40 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर. ओके, इन सच सिचुएशंस एनडीटी नॉन डिस्ट्रक्टिव, दैट मीन्स यू आर नॉट एट ऑल डिस्टर्बिंग द स्ट्रक्चर, ओनली सैंपलिंग. सैंपलिंग सपोज आप है बीमार पड़ गया है, आपको बुखार आ रहा है, डेली नाइट टाइम है, मतलब शक है, दैट मीन्स आपको मलेरिया आ गया. दैट मीन्स क्या करोगे, आपका जो बॉडी के अंदर है थोड़ा हल्का से मतलब 3-4 ml खून है बाहर निकालेगा सिरंज से, वो खून के ऊपर है कीटाणु कितने हैं, है ना, मलेरिया का जो पैथोजेंस है कुछ है क्या, मतलब टेस्ट करेगा ना. सिमिलरली जो बिल्डिंग का भी एक कोर निकालेगा, सैंपलिंग, एक हल्का एक सैंपलिंग निकालेगा, फिर सैंपलिंग निकाल के फिर उसको मतलब वापस फिल करना. भाई मान लीजिए आपने कोर है 10 जगह पे निकाला है, मतलब उसको ऐसा का ऐसा छोड़ना नहीं, बिकॉज स्ट्रक्चरली डैमेज हो जाएगा, क्योंकि आपने 10 जगह पे कोर निकाल दिया तो मतलब स्ट्रक्चरली मतलब नुकसान हो जाएगा, इट विल डैमेज द स्ट्रक्चर. सो वापस है कोर निकालने के बाद दैट शुड बी फिल्ड विथ प्रॉपर कॉन्क्रीट. नेक्स्ट डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग ऑफ द कॉन्क्रीट बिकम्स द यूजफुल. समटाइम्स यू वॉन्ट टू क्वालिटी कंट्रोल, द कॉन्ट्रैक्टर इज casted the slab, roof slab or columns and beams, but you have still doubt, that means whether the person has casted the M40 or not, you want to know that. So at that time you have to drill the core for the beams and columns and roof slab, and that slab's cores will be tested at the laboratory by using the compressive strength machine. So that is the core testing. Okay, without core testing also you can determine the strength of that concrete by using this pundit, the pulse ultrasonics non-destructive velocity. That means a pundit test, that means some microwaves are generated, with that velocity will be determined. If the more velocity means more strength of the concrete. Suppose the wave sound wave, it will propagate solids mein jyada tezi se bhagti hai, liquids mein हल्का हो जाती है, एयर में और लाइट भागती है, मतलब द वेलोसिटी ऑफ द साउंड वेव इज द ट्रैवलिंग ऑफ द साउंड वेव इज मोर इन द सॉलिड मीडियम. सॉलिड में जो पार्टिकल्स है वेरी डेंस रहते हैं, सो दिस सेम प्रिंसिपल विल एप्लीकेबल भी है. मान लीजिए 1 cube by M60 ग्रेड कॉन्क्रीट है, उसमें मतलब ये वेलोसिटी वेव है, ये वेव है, मतलब वन साइड है जनरेट करेगा वेव एंड साउंड वेव, एंड सेकेंड साइड है रिसीव करेगा. सो क्यूब का साइज पता है 150 mm. So, ये 150 mm क्यूब को इस साइड से उस साइड है रिसीवर एंड ट्रांसड्यूसर, दो ट्रांसड्यूसर है ना, मतलब रिसीवर एंड रिलीजर, ये दोनों है अपोजिट में प्रोबिंग करेगा सामने सामने, फिर कितने तेजी से कितने देर में वो वेव है मतलब ट्रांसमिट करेगा, सो मेनी किलोमीटर पर सेकेंड. दैट मीन्स नॉर्मली वो वेव है किलोमीटर पर सेकेंड्स में नापेगा. ओके, बहुत तेजी से जा रहा है, उसका मतलब क्या है, दैट इज ए वेरी वेरी डेंस कॉन्क्रीट, मे बी दैट इज M60 ग्रेड कॉन्क्रीट. सपोज सेम क्यूब है, इफ इट इज कास्टेड विथ M20 ग्रेड कॉन्क्रीट, वेरी पुअर कॉन्क्रीट, इन साइड ए लॉट ऑफ कैविटीज है, एट दैट टाइम वट एवर द वेलोसिटी ऑफ दैट वेव, द साउंड वेव विल बी ट्रेवल्ड मोर टाइम, इट विल टेक मोर टाइम. मान लीजिए 2 cubes ब्रदर, वन इज M60 ग्रेड कॉन्क्रीट है, वन इज M20 ग्रेड कॉन्क्रीट है. M60 ग्रेड कॉन्क्रीट में क्या है, ये जो साउंड वेव है जल्दी ट्रेवल करेगा बिकॉज वेरी डेंस मटेरियल. ओके ना, ये M20 ग्रेड कॉन्क्रीट में क्या है, बिकॉज ऑफ दी सम कैविटीज, वेरी पुअर मटेरियल्स, मतलब थोड़ा टाइम मतलब ज्यादा लगेगा, मतलब ज्यादा मतलब है आवर्स में नहीं, मिनट्स में नहीं है, माइक्रो सेकेंड्स, 10-6 है ना, माइक्रो सेकेंड्स में डिफरेंस रहेगा. ओके, नेक्स्ट एनडीटी टेस्ट आर क्विक,
दैट मीन्स एक रिबाउंड हैमर रहते हैं, उसमें क्या करेगा मतलब वो रिबाउंड हैमर है जस्ट लाइक उसका जो सिरंज जैसा रहते हैं वो उसको पुल करके मतलब वो हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल 45 डिग्रीज 90 डिग्रीज है प्रोबिंग करोगे मतलब वो इट विल गिव द रिबाउंड नंबर दैट मीन्स सरफेस हार्डनेस दैट मीन्स जो भी ये क्यूब है ये क्यूब के ऊपर है जो भी सरफेस है वेरी हार्ड मटेरियल है हार्ड मटेरियल है जब आप ऐसा मतलब धक्का दे दोगे रिकॉइल ऑफ द गन जैसा है ना देन वो मतलब बाउंस रिबाउंस करेगा बाउंस करेगा बाउंस बैक करेगा इट विल रिपोर्ट ए वन नंबर फॉर एग्जांपल वो नंबर का प्रोपोर्शनेटली कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है मतलब एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है फॉर एग्जांपल अप टू दिस नंबर दिस इज द कंप्रेसिव अप टू दिस नंबर दिस इज द कंप्रेसिव स्ट्रेंथ लाइक दैट एक रैंडम दैट मीन्स ये अप्रॉक्सिमेट दे देगा मान लीजिए डोंट फील दैट मतलब एग्जैक्टली एनडीटी टेस्ट एंड पुंडित से एग्जैक्ट रिजल्ट आएगा नो एग्जैक्ट रिजल्ट के लिए आप कोर निकालना पड़ेगा एग्जैक्ट जानना चाहता है कॉन्क्रीट है मतलब कितने लेफ्ट है मतलब हाउ मच कंप्रेसिव स्ट्रेंथ लेफ्ट इन दी स्ट्रक्चर है आप है रियली मतलब कोर निकाल दीजिए अलग अलग जगह से है ना एवर 3-3 मीटर्स में एवर 2-2.5 मीटर दूर में एक कोर निकाल लीजिए उसको टेस्ट करिए दिस इज द रियल टेस्ट बट कोर निकालने में तो स्ट्रक्चर को डैमेज हो जाएगा सो यू डोंट वॉन्ट दैट एट दैट टाइम क्या करोगे एक अप्रॉक्सिमेट जानने के लिए मतलब एनडीटी टेस्ट करोगे ना मतलब रैपिड टेस्ट क्विक टेस्ट अभी कोरोना के लिए भी मतलब है एक एंटीजेंस टेस्ट कर सकता है ये क्या ना रैपिड टेस्ट रैपिड किट्स आ गया था वो रैपिड किट्स है बट कंफर्मेशन के लिए यू गो फॉर दी इन दी डिटेल्ड बट मान लीजिए दीज आर दी क्विक टेस्ट रैपिड टेस्ट है मतलब अप्रॉक्सिमेटली एनडीटी से नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है ये रिबाउंड हैमर से पल्स वेलोसिटी से 30 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर आ गया बट एक्चुअली कोर निकाल के देखो मे बी 38 आ सकता है मे बी 28 आ सकता है बट जो कोर से आता है कोर कटिंग मेथड से जो भी रियल टेस्ट आता है दिस इज रियल है दिस इज अप्रॉक्सिमेट टेस्ट है मान लीजिए जो लड़का है मतलब बढ़िया से दौड़ रहा है बढ़िया से खेल रहा है उसका आंखें है बट ब्यूटीफुल है मतलब वो चमक रहा है एंड बाल इज ऑल्सो वेरी नाइस एट दैट टाइम मतलब उसका स्किन टोन वगैरह देख के उसका चेहरा देख के हाँ भैया ये लड़का के कोई बीमारी नहीं है ये एक लड़का है मतलब दिखने में ही मतलब मरियल जैसा दिख रहा है मरीज जैसा दिख रहा है ना वेरी नैरो दैट मीन्स उसका आंखें भी डल हो गया और हेयर भी दिख रहा है मतलब अलग अजीब से स्किन है मतलब फोल्डिंग्स हो गया उसका मतलब क्या है वो लड़का देखने में बीमारी लग रहा है समझ में आया था नेक्स्ट एनडीटी टेस्ट सॉरी NDT tests are very, very quick and can be repeated number of times on the same structure, on the different portions of the same structure, generally leaves the structural undamaged. This is only the advantage. Undamaged. Structures ko damage nahi karega, but approximate bata dega. Approximate. That means exactly nahi bata paega, but approximately. Maan lije bhai, emphatic grade concrete hai. Maan lije 35 Newton per mm square aa gaya. Kya burai hai? Lagbag to de hi rahe na. मान लीजिए M40 रियल कॉन्क्रीट है कोर कटिंग में M40 आ जाएगा बट NDT में क्या है इधर 35 आ जाएगा नहीं तो एक 45 आ जाएगा बट M40 ग्रेड कॉन्क्रीट को तो 100 तो नहीं देगा ना M40 ग्रेड कॉन्क्रीट तो 0 तो नहीं देगा ना दैट मीन्स अप्रॉक्सिमेट कुछ रेंज ऊपर नीचे है ना मान लीजिए आपने एग्जाम लिख के बाहर आने के बाद है दोस्त पूछेगा भैया कितने नंबर आता है आप बोलोगे ना अरे भैया मतलब 25 में से लगभग 15 को 20 के बीच में आना चाहिए दैट मीन्स यू आर टेलिंग द अप्रॉक्सिमेट मार्क्स अप्रॉक्सिमेट मार्क्स कॉपी चेक करने के बाद टीचर बताएगा आपको एग्जैक्टली मार्क्स आया था शायद 21 नंबर भी आ सकता है शायद 5 नंबर भी आ सकता है समझ में ना बट योर अप्रॉक्सिमेशन इज एनडीटी टेस्ट इट विल गिव द अप्रॉक्सिमेटली नियरेस्ट वैल्यू ओके एप्लीकेशंस ऑफ द कॉन्क्रीट वेर इट कैन बी एनडीटी टेस्ट वेर इट मेजरिंग दी स्ट्रेंथ एनी स्ट्रेंथ दैट मीन्स एस्पेशली कंप्रेसिव स्ट्रेंथ मेजरिंग दी मॉड्यूलस ऑफ द मटीरियल modulus of elasticity every material is having the separate modulus of elasticity hello sir okay ensuring the uniformity and homogeneity and the detecting the cracks and voids and the discontinuities. Oh, yeah, second. So, light. You
ये किसका है पता नहीं, विद ड्यू रेस्पेक्ट आई वुड लाइक टू स्टेट दैट। अच्छा, गांधी सर। हाँ गांधी सरपंच नहीं कर पाए एक हाँ 25 तक। हाँ हाँ वो नहीं वन सर। सर फॉरवर्डेड लिख दूं और क्या लिखना है? हाँ ओके सर ओके। हम भूल गए थे क्या? हाँ इस समय कन्या का पर्व होना चाहिए था। एक्चुअली सोमो छुट्टी पे ना। कितने नंबर पे आप आते हैं? सर हाँ नीडफुल लिखा है। ओके गांधी सर को दिखा के जी। ओके। हाँ ओके सॉरी फॉर द लेट। हाँ ओके ए स्मॉल हाँ एप्लीकेशंस इन द कंक्रीट। एम आई ऑडिबल? हेलो एम आई ऑडिबल? हेलो एक्सक्यूज मी एम आई यस ऑडिबल? सर हाँ यस ओके ओके यस सर सॉरी। यस सर हाँ राइट। एक्चुअली वन लेटर इज गेम दैट्स वाई 1 मिनट डिले। हाँ ओके सॉरी। नेक्स्ट एप्लीकेशंस इन द कॉन्क्रीट मेजरिंग द यूनि स्ट्रेंथ एंड एंश्योरिंग द यूनिफॉर्मिटी एंड होमोजिनिटी। सपोज ह्यूमोजिनिटी कैसे टेस्ट करोगे? सम सो सिमिलर क्यूब्स है, टू क्यूब्स टेस्ट किया है, दैट मीन्स जनरल आपने 3 क्यूब कास्ट करता है ना, 3 क्यूब में तीनों है सेम मिक्स, दैट मीन्स M40 ग्रेड मिक्स है, फर्स्ट क्यूब सेकेंड क्यूब थर्ड क्यूब। आपने कुंडित से मतलब एलास्टी नाप लिया है, द वेव साउंड वेव है, ट्रैवलिंग है, स्पीड नाप लिया है, सो मेनी किलोमीटर्स पर सेकंड है ना। मान लीजिए जो फर्स्ट क्यूब से सेकंड क्यूब है बहुत धीमे धीमे चल रहा है, दैट मींस लेट हो रहा है। व्हाट इज द रीजन? बिकॉज वो क्यूब में इनसाइड है सम कैविटीज है, सम मतलब कैविटीज है, सम पोर्स है, सम क्रैक्स है, समथिंग गड़बड़ है। दैट मींस बिकॉज ऑफ दैट रीजन ओनली दैट क्यूब इज नॉट होमोजीनियस मटेरियल, दिस इज नॉट ए होमोजीनियस मटेरियल। And detecting the cracks, voids, and discontinuities. That time only the wave है, मतलब travel है, मतलब time है, ज्यादा time ले लेती है। तो ये cracks है, मान लीजिए inside है, मतलब material के अंदर है ना, मतलब कुछ cavities detect करना, voids detect करना, क्योंकि वो wave क्या करेगा, मतलब diagonally travel करेगा, that means बीच में cavity है, वो cavity में बीच में यही रह जाएगा, जब यही रह गए तो वो wave करेगा, जो path of that wave है bend करेगा, बेंड करके ट्रैवल करके, सो इट विल टेक द मोर टाइम। ओके सो दिस इज द एप्लीकेशन ऑफ द नॉन डिस्ट्रक्टिव टेक्निक एंड मॉनिटरिंग चेंजेस इन द प्रॉपर्टीज ऑफ कॉन्क्रीट विथ रेफरेंस टू टाइम। मान लीजिए 5 साल के बाद कितने स्ट्रेंथ बचा है, 10 ईयर्स के बाद कितने स्ट्रेंथ बचा है, ये नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है। समझ रहे ना? मान लीजिए मलेरिया टेस्ट है, मतलब तुरंत मच्छर काटने का तुरंत टेस्ट करो, मलेरिया निकलेगा नहीं है। ओके मान लीजिए 5-6 दिन के बाद वो मतलब वो कीटाणु पैदा हो जाता है खून में, उसका जो स्ट्रेंथ है दैट मीन्स इंटेंसिटी है बढ़ता जाए, तभी आपको टेस्ट में निकलेगा। मतलब कभी देखो मतलब रात में बुखार आती है लेकिन मलेरिया नेगेटिव आती है, 3-4 दिन के बाद जाके फिर दोबारा टेस्ट रिपीट कर दीजिए, तब तक है ना उसका जो भी कीटाणु है मलेरिया का जो पैथोजेंस है मतलब बिल्ट हो जाती है खून में, सो कंसिडरेबल स्ट्रेंथ बिल्ट अप हो जाता है। एट दैट टाइम आपको जो प्लेट टेस्ट में मतलब वो कीटाणु माइक्रोस्कोप में दिखता है। हाँ नेक्स्ट लिमिटेशंस, इस टेस्ट में सम लिमिटेशंस है। क्या लिमिटेशंस है? एक्चुअली ये जो रिबाउंड हैमर क्या करेगा, रिबाउंड हैमर है मान लीजिए ये क्यूब ऐसा है, आउटसाइड है बहुत बड़ा शेल है, आउटसाइड मतलब जो क्यूब का जो आउटसाइड सरफेस है ना वेरी स्ट्रॉन्गेस्ट मटेरियल है,
मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल थोड़े इनसाइड है कैविटीज है बट रिबाउंड हैमर में मतलब इनसाइड मटेरियल को ध्यान नहीं देती है, वो मशीन ऐसा प्रिपेयर किया था जो भी सरफेस हार्डनेस से रिलेट करती है। दैट मीन्स मान लीजिए कॉन्क्रीट क्यूब है, होमोजीनियस नहीं है, बट आउटसाइड जो सरफेस में आप है मतलब प्रोबिंग करोगे, जो सरफेस में आप है रिबाउंड हैमर है इंजेक्ट करोगे मतलब ऐसा झटका दे दोगे, एट दैट टाइम इट विल ऑलवेज कोरिलेट विद द सरफेस हार्डनेस ऑफ दैट मटेरियल। बट रियली स्पीकिंग जो इनसाइड क्यूब है वेरी वेरी पुअर क्वालिटी है, पुअर कैविटीज है, बट हार्डनेस है मतलब बाहर से देती है M40 ग्रेड कंक्रीट, आप है खुश हो जाओगे। ये एक्चुअली उसी क्यूब को तोड़ के देख लीजिए, ओनली 20 न्यूटन पर एम स्क्वायर, क्या गड़बड़ हो गया। एक्चुअली जो ये रिबाउंड हैमर दिया है आउटसाइड पेनिट्रेशन, उसका जो चमड़ी है आउटसाइड मतलब मूंगफली का शेल देखे, मूंगफली का आउटर शेल देखो वेरी टफ रहती है, ये कछुआ रहते है, ये कछुआ का ऊपर देखो जो शेल है उसका जो शेल है बहुत हार्ड रहते हैं, समझ में ना, एनिमी से बचने के लिए, समझ में आएगा ना। सपोज सम शेल मटेरियल्स है ना, मतलब सम शेल है आउटसाइड है बहुत टफ रहते हैं, कुछ समुद्र का एनिमल्स देखो मतलब आउटसाइड है ना शेल है मतलब वेरी टफ रहते हैं, इनसाइड है सॉफ्ट रहते हैं। सो ये इन ऑल सच केसेस सम अदर प्रॉपर्टीज ऑफ कॉन्क्रीट लाइक द हार्डनेस एंड रेसिस्टेंस टू पेनेट्रेशन, वेलासिटी ऑफ द अल्ट्रासोनिक पल्स वेलासिटी, डेंसिटी, मॉड्यूलस ऑफ वेलासिटी, प्रेजेंस एंड एब्सेंस ऑफ द वॉइड्स एक्सेट्रा आर मेजर्ड। These are the indirect measures, brother. Actually, indirect measures. That means the compressive strength of the soil, shear strength of the soil, compressibility. Actually, these are the engineering properties. Soil ka engineering properties hai na? Ye shear strength hai, compressibility hai, consolidation hai. Ye engineering properties hai. But engineering property nikalne ke liye, aapko jyada time lagega. Isliye kya karte hai? Aap hai, maan lijiye, ye liquid limit hai na? Shrinkage limit. एंड प्लास्टिसिटी लिमिट है ना, ये इंडेक्स प्रॉपर्टीज निकालता है। ये इंडेक्स प्रॉपर्टीज सही है मतलब इंजीनियरिंग प्रॉपर्टी भी सही है। सपोज एक लड़का है बढ़िया से खेल रहा है, दौड़ रहा है बढ़िया से उसका है ना, मतलब देन वी कैन से दैट इसमें कोई बीमारी नहीं है, बट रियल सिनेरियो में भी डिफरेंट, समझ में आ गया ना। हेंस द मेजरमेंट ऑफ द स्ट्रेंथ इज नॉट डायरेक्ट, द इंटरप्रिटेशन ऑफ द डेटा नीड टू बी द एक्सपर्टाइज एंड एक्सपीरियंस। इसमें देखो भाई मतलब कभी भी आप है अल्ट्रासोनिक मतलब कभी इसमें जाइएगा, दैट मीन्स सोनोग्राफी करवाता है ना कुछ ही आदमी को, मतलब पेट में कुछ पथरी है मतलब स्टोन्स है ना, किडनी में स्टोन्स है, उसको सोनोग्राफी करता है पेट में, समझ में आएगा ना। वो आदमी क्या करेगा, आपको सोनोग्राफी करेगा, करने के बाद आखिरी में एक सेंटेंस लिख देता है, बट एक्चुअल दिस टेस्ट रिजल्ट विल बी कोरिलेटेड डायरेक्टली विथ द ऑब्जर्वेशन ऑफ द डॉक्टर, ये लिखा रहते हैं। दैट मीन्स मैंने मेरा एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, पत्री हो सकता है, सम स्टोन में भी प्रेजेंट इन दी लेवर के लेफ्ट साइड किडनी में एक स्टोन हो सकता है, इस वजह से आपको पेट में लेफ्ट साइड में पेन दर्द आ रहा है, ओके, बट इट शुड बी कंफर्म्ड बाय द डॉक्टर बाय आफ्टर फर्दर टेस्ट। फर्दर टेस्ट मतलब है यूरिन टेस्ट, ब्लड टेस्ट वगैरह भी कोरिलेट करना पड़ेगा, उसमें भी ये सिम्टम्स आए तो जो मैं सोनोग्राफी दे रहा हूँ ये सिम्टम्स वो सिम्टम्स दोनों मैच करना पड़ेगा, ये लिख देता है क्योंकि वो कंपाउंडर है बचने के लिए, समझ में आएगा ना। सिमिलरली हेंस द मेजरमेंट ऑफ द स्ट्रेंथ इज नॉट डायरेक्ट इंटरप्रिटेशन ऑफ द डाटा नीडेड एक्सपर्टाइज, सम एक्सपर्टाइज, मान लीजिए सोनोग्राफी के लिए तो जो रेडियो एनालिसिस है ना मतलब वो एक्सपर्ट करता है, बहुत पैसा लेता है ना सोनोग्राफी के लिए, 1100-1200 लेता है ना, है ना, समझ में आएगा ना। सो एक्सपर्ट चाहिए मतलब स्किल्ड आदमी चाहिए, एक्सपर्टाइजेशन एंड एक्सपीरियंस इज नीडेड टू डू दिस मतलब NDT टेस्ट, नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट, इन्हीं आदमी कर ही नहीं सकता है। नेक्स्ट कैटेगरी ऑफ टेस्ट, व्हाट आर दीज वेरियस टाइप्स ऑफ द टेस्ट, दोज एम टू द मेजर द स्ट्रेंथ ऑफ कॉन्क्रीट, दीज इंक्लूड द रिबाउंड हैमर टेस्ट, पुल आउट टेस्ट एंड ब्रेक ऑफ टेस्ट एंड विंडसोर प्रोब टेस्ट। दैट मीन्स ये कुछ नहीं है, ये एक प्रोब है मतलब एक रॉड जैसा, वो विंडसोर प्रोब है ना मतलब कॉन्क्रीट के अंदर है ना मतलब सर्टेन 35 डिग्रीज में इंसर्ट कर देता है, उसको निकालने के लिए वो विंडसोर प्रोब है। दैट मीन्स जो प्रोब है निकालने के लिए तो हाउ मच लोड इट विल बी टेकन, देन इट विल एक्चुअली पुल आउट टेस्ट मतलब क्या, नॉर्मली एनी डेप्थ में मतलब एनी एंगल में, दैट मीन्स नॉर्मली राइट एंगल्स में एक सरिया है मतलब 10 mm सरिया है कॉन्क्रीट क्यूब में मतलब इंसर्ट करोगे, इंसर्ट करने के बाद 28 डेज में 90 डेज में उसको निकालने के लिए कोशिश करोगे। सपोज बिकॉज ऑफ द बॉन्ड निकालना चाहता है, बॉन्ड स्ट्रेंथ कितने, बॉन्ड स्ट्रेंथ ओके। नेक्स्ट दोज एम टू मेजर द सम अदर प्रॉपर्टीज ऑफ द कॉन्क्रीट लाइक द ओवरऑल क्वालिटी, लोकेशन ऑफ द प्रेजेंस ऑफ द क्रैक्स, वाइड्स एंड डायनेमिक मॉड्यूलस ऑफ एलास्टिसिटी, ड्यूरेबिलिटी एक्सेट्रा, दीज इंक्लूड द UPV एंड मैग्नेटिक मेथड्स एंड रेडियोग्राफी
अरे जो भी है ये सोनोग्राफी रेडियोग्राफी इसका सर्टेन प्रिंसिपल्स है। मान लीजिए समुद्र का डेप्थ नापने के लिए ये क्या करोगे आप है, एक रेडियो वेव जनरेट करेगा, वो रेडियो वेव है मतलब समुद्र का किनारे तक है, लास्ट तक है, बॉटम ऑफ द ओशन तक जाएगा, फिर वो रिवर्स है एक और रूप में बाहर आ जाएगा। कितने टाइम लग गया अगर गहरा बहुत ज्यादा है समुद्र का रिवर का, एट द टाइम मतलब डेप्थ ऑफ द ट्रेवल ऑफ दैट वेव इज प्रोपोर्शनल टू द डेप्थ ऑफ दैट ओशन। सपोज सिमिलरली जो राडार गन में जो व्हीकल का स्पीड नापता है उसमें भी सेम प्रिंसिपल है, जो लाइट वेव है मतलब कितने तेजी से जाएगा वो व्हीकल को टच करेगा रिवर्स आ जाएगा, सो वो टाइम नोट करता है। नेक्स्ट टाइप्स, टाइप एन फॉर द नॉर्मल ग्रेड कॉन्क्रीट के लिए तो टाइप एन, एंड द लाइट वेट कॉन्क्रीट के लिए तो एल टाइप यूज करते हैं, एंड टाइप एम इज मास कॉन्क्रीटिंग के लिए, पी टाइप के लिए तो प्लास्टर्स एंड मोटर्स के लिए तो पी टाइप प्रोबिंग यूज करते हैं। मेजरमेंट डिपेंडिंग अपॉन द एग्रीगेट कैरेक्टरिस्टिक्स, मॉइस्चर कंटेंट, कार्बोनेशन ऑन द सरफेस, मेजर्ड रिबाउंड वैल्यू लिमिटेड टू द सरफेस ओनली, दिस पॉइंट इज इंपॉर्टेंट। एक्चुअली इसमें एक ड्रॉबैक है, ये रिबाउंड वैल्यू है ना सरफेस का हार्डनेस। मान लीजिए कोकोनट देखो, कोकोनट नारियल देखो, आउटर शेल है बहुत टफ रहते हैं बट इनसाइड है बहुत नरम रहते हैं, समझ में ना। बट ये रिबाउंड हैमर क्या करेगा, कोकोनट का तो M50 ग्रेड कॉन्क्रीट दे देती है, क्यों, उसका जो आउटर शेल ही देखती है, अंदर है नरम है वो कुछ नहीं देखती है। ओके नेक्स्ट, अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी टेस्ट, इसको पुंडित पे एक मिशन है अपना लैबोरेटरी में भी है, कॉन्क्रीट लैबोरेटरी में। इसमें क्या है, वेलोसिटी नापता है, वेव्स आर यूज्ड टू, दैट मींस साउंड वेव्स आर यूज्ड टू कॉज द वाइब्रेशंस टू द कॉन्क्रीट मास आर टू पास द पल्स वेलोसिटी टू द कॉन्क्रीट एंड मेजर इट वेलोसिटी। इसमें प्रिंसिपल इज सिंपल ब्रदर, सॉलिड में क्या है ये जो साउंड वेव है बहुत तेजी से भागती है, वाटर में और थोड़ा कम हो जाती है, स्पीड कम हो जाती है, एयर में अब और कम हो जाती है, यही है। नेक्स्ट, इन द अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी में 17,000 हेज, दैट मीन्स जो साउंड वेव्स का हेज मतलब है ऊपर नीचे जो वेव है ऑसिलेट करता है ना, दैट मीन्स 30 से लेके 17,000 हेज तक है मिशन है मतलब यूज करते हैं। इन अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी टेस्ट में क्या है, 150 इंटू 10^3 किलो हेज, किलो मतलब है 10^3, एक्चुअली ये 17,000 है, ये 150,000 150,000 किलो हेज फ्रीक्वेंसी में वो वेव है रिलीज करते हैं, सो दैट मच फाइन वेव है मतलब वो ट्रैवल करेगा। एक्चुअली दिस इज द फार्मूला इज गिवन इन द रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी इन द पल्स वेलोसिटी, जो स्पेसिमेन है 150/150/750 mm³ है मतलब यूज करते हैं। इसमें तो जो वेलोसिटी दैट मींस रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी इन द वाइब्रेशन है एन निकालता है, एक्चुअली वी, ये वी है दैट मींस स्पीड ऑफ द वेव, ये स्पीड ऑफ द वेव है मतलब आप इसमें रिकॉर्ड करोगे, दैट मींस ये डायनेमिक मतलब E=C×W×N²। एक्चुअली दीज टू फार्मूला क्या करते हैं, ये डैम्पिंग कांस्टेंट निकालने के लिए एंड डायनेमिक मॉडुलस निकालने के लिए, तो जनरली दीज टू फार्मूलास हैज बीन नाउअडेज यूज्ड, दीज आर द सजेस्टेड बाय द ASTM कोड बट नॉट इंडियन कोड्स। नेक्स्ट, ये पल्स अल्ट्रासोनिक वेलोसिटी का जो V=E×1 - μ इज पॉइजन रेशियो, दैट मींस लैटरल स्ट्रेन बाय लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। ओके, दिस इज द फार्मूला, इससे जरूरत नहीं मतलब हमको, जस्ट दैट मिशन में क्या करते हैं मतलब एक ट्रांसड्यूसर रहते हैं, एक रिसीवर रहते हैं, टू रहते हैं, कॉन्क्रीट क्यूब को 150 को ये क्यूब मान लो इस साइड है, एक ट्रांसड्यूसर रखो उसमें तो साउंड वेव है एको जनरेट करेगा, फिर सेकेंड एंड में मतलब रिसीवर करेगा, कितने समय में मतलब ये वेव है ये 150 mm है 15 सेंटीमीटर ट्रैवल करने के लिए, कितने माइक्रो सेकंड्स, सेकंड मतलब है सेकंड्स के ऊपर और माइक्रो, ओके दैट मच स्मॉल टाइम में मतलब ये वेव है ट्रैवल किया, मतलब स्ट्रांगेस्ट मटेरियल में जल्दी कम टाइम में रिपोर्ट करेगा, ये रिकॉर्ड करेगा, सो मेनी किलोमीटर्स पर मतलब सेकंड्स पर मीटर, ओके वो यूनिट रिकॉर्ड करोगे, सो दैट मतलब कोरिलेट कर सकता है ये कोरिलेशन। अगर अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी है सो मेनी किलोमीटर पर सेकंड, एक सेकंड में मान लीजिए 5 किलोमीटर तेजी से भाग रहा है वेव, देन दैट कॉन्क्रीट इज एक्सलेंट कॉन्क्रीट, एक्सलेंट कॉन्क्रीट मतलब हाई स्ट्रेंथ कॉन्क्रीट, वो इतना बताता है लड़का बीमार है और मतलब मरियल है, मतलब ये बताता है, समझ में ना। मेरे पास एक टेस्ट है मतलब एक रेडीमेड टेस्ट है, दैट मीन्स वो चुटकी में टेस्ट है, अगर ये लड़का बीमार है बुखार है नहीं है इतना बताता है बस। ओके, मान लीजिए देखो मैं किसी का हाथ पकड़ लेता हूँ, बहुत गर्म है, ओ इसको पक्का बुखार है यार, कैसे पता, मैंने थर्मामीटर यूज नहीं किया है ना, मुंह में कुछ लगाया नहीं, बट मैं उसका मतलब नस पकड़ लेता हूँ, हाथ पकड़ लेता हूँ, बहुत टू मच गर्म हाथ है उसका, मतलब है इनको पक्का बीमार है,
साथ साथ में वो थोड़ा थकान भी हो रहा है, उसका आंखें लाल है ना, उसका सिम्टम देख के, चेहरा देख के मेरे को लग रहा है ये बुखार आदमी। तो हमने कहा ना, सिमिलरली कॉन्क्रीट है, अगर ये 4.5 किलोमीटर पर सेकंड से ज्यादा तेजी से वेव भाग रहा है, वो कॉन्क्रीट है, गुड कॉन्क्रीट है, गुड क्वालिटी कॉन्क्रीट। अगर इस रेंज में है मीडियम टाइप, इस रेंज में है डाउटफुल कॉन्क्रीट, लेस देन 3 मतलब है ये बेकार कॉन्क्रीट है भाई। क्रॉस प्रोबिंग, क्रॉस प्रोबिंग मतलब ये क्या है, इधर मतलब ये क्यूब को एक साइड ट्रांसड्यूसर रहेगा, एक साइड रिसीवर रहेगा। समटाइम्स कॉन्क्रीट स्लैब देखो, पेवमेंट देखो, पेवमेंट है जैसा है, कंप्लीट जैसा है। सो एक प्रोब इधर रखना पड़ेगा, दूसरा प्रोब है मतलब पैरेलल प्रोबिंग रखना पड़ेगा, एक प्रोब इधर, सेकंड प्रोब इधर, सो दैट व्यू है जैसा तिरछा जाएगा। लेकिन है कंक्रीट क्यूब में क्या है, अपोजिट, एक साइड में एक प्रोब रहेगा, ठीक अपोजिट में प्रोबिंग रहेगा। समटाइम्स भाई मतलब बीम देखो भाई, बीम में एक एंड में मतलब वन प्रोब रखो, सेकंड एंड में प्रोब रखो, समटाइम्स इट इज नॉट पॉसिबल। समटाइम्स ये प्रोब है इधर रखना पड़ेगा, फिर दूसरा प्रोब इस साइड अपोजिट में रखने के लिए तो वो स्ट्रक्चरल एलिमेंट में जगह बचा नहीं है। एट दैट टाइम क्या है, इंस्टेड ऑफ हियर यू हैव टू मेजर फ्रॉम हियर, तब क्या हो गया था, क्रॉस प्रोबिंग हो गया था, दूर पड़ेगा। नेक्स्ट ये हो गया। नेक्स्ट इंडेंटेशन, विंड्स आर प्रोब एंड डेप्थ ऑफ द इंडेंटेशन इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द कंप्रेसिव स्ट्रेंथ एंड पुल आउट टेस्ट, ये रॉड विथ एनलार्ज्ड एंड्स इज इंसर्टेड इनसाइड द कंक्रीट, ये मैंने बताया था, टेस्ट हैज टू बी प्री प्लान्ड। दीज आर द अदर मेजर्स, बट नॉर्मली वी आर गोइंग फॉर दिस यूपीवी एंड एनडीटी ओनली, बट एनडीटी भी रिलायबल नहीं है, बट मोस्ट ऑफ द रिसर्च पेपर्स में ये यूपीवी टेस्ट का मतलब कोरिलेट करते हैं, बिकॉज एनडीटी टेस्ट में एक मेन ड्रॉबैक क्या है, उसमें सरफेस का शेल प्रॉपर्टीज है ज्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं, टू अवॉइड दैट यूपीवी करता है, यूपीवी है मतलब लिटिल बिट हायर देन द क्वालिटी वाइज, हायर देन द रिबाउंड हैमर। एंड ये पुल आउट टेस्ट वगैरह है ना, कुछ पे आपस में देखता है मतलब एक रॉड इंसर्ट करके बाहर बाद में निकालने के लिए कोशिश करता है, कितने मतलब ये मतलब उसको बोलते हैं बॉन्ड स्ट्रेंथ है ना, यू टू पीपल आर द स्ट्रक्चरल पीपल, सो बॉन्ड मतलब क्या है, जो भी डायमीटर का जो पेरीमीटर एंड लेंथ ऑफ इंसर्टन से मतलब कितने मतलब लोड लगता है उसको बाहर निकालने के लिए ये पुल आउट टेस्ट यूज करते हैं। नेक्स्ट ब्रेक ऑफ टेस्ट, ये ट्यूबलर डिस्पोजेबल फॉर्म्स आर प्लेस्ड इन ए फ्रेश कॉन्क्रीट, मतलब एक ट्यूब जैसा आइटम है उसमें मतलब फ्रेश कॉन्क्रीट में इंसर्ट कर दे, टेकन आउट व्हेन दी हार्डन, सेम है जो रॉड इंसर्ट करने के अलावा एक ट्यूबुलर आइटम है, मतलब उसमें जैसा मतलब हॉलो रॉड है मतलब इंसर्ट करेगा, उसको कितने मतलब फोर्स लगेगा उसको बाहर निकालने के लिए, 28 दिन में, 90 डेज में, 56 डेज में टेस्ट कर दे, मतलब ज्यादा फोर्स लग रहा है मतलब है दैट इज ए वेरी गुड कॉन्क्रीट। Concrete core is broken by inserting a force at the top. Next, a force required to break off the core in the some measures of the flexural strength of the concrete. Next, magnetic methods है, radiographic method है, ये half cell potential है, most widely they are using. If out of this half cell potential, इसमें क्या करेगा, एक मतलब वो half cell कैलमोल इलेक्ट्रोड रहते हैं, कैलमोल इलेक्ट्रोड ये इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट में रहती है, वो कैलमोल इलेक्ट्रोड क्या करते हैं, एक साइड है उसको मतलब इलेक्ट्रिक वायर बांध देना, एक साइड है ना मतलब कंक्रीट में मतलब टच करो, सेकंड एंड में, दैट मीन सेकंड एंड में मतलब उसका जो क्रॉस प्रोबिंग है मतलब सेकंड एंड में रख दो, बीच में क्या है जो वोल्ट मीटर है, वोल्टेज नापने के लिए तो एक मीटर बीच में रहते हैं। सपोज आपका जो करोजन ज्यादा हो गया, जो ये जो वोल्टेज है ना, वोल्टेज है ज्यादा मतलब हाई दिखती है, समझ में ना, मान लीजिए ज्यादा करोड़ नहीं हुआ है मतलब जो वोल्टेज है ना माइक्रो वोल्ट्स में, दैट मीन्स एमवी माइक्रो वोल्ट्स में, 200 माइक्रो वोल्ट्स, 250 माइक्रो वोल्ट दिखाता, मान लीजिए पूरा रॉड है मतलब करोजन हो गया है, 850 950 ऐसा दिखता, दैट मीन्स टू मच वोल्टेज दिख रहा है, मतलब क्या है, दैट मीन्स इनसाइड जो भी सरिया है दैट इज पूरा करोजन हो गया था, पोटेंशियल फॉर दी करोजन। एंड मेच्योरिटी मीटर्स एंड पल्स एकोमीटर्स है ना, ये मैं ज्यादा देखा नहीं है, बट हाफ सेल पोटेंशियल अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी आई हैव कंडक्टेड इन माय थीसिस, ओके ना, ये ब्रेक ऑफ पुल आउट टेस्ट मैं किया है, पुल आउट टेस्ट किया है, बट हाफ सेल पोटेंशियल किया है, यूपीवी किया है, एंड एनडीटी मतलब ओमिट कर दी, एनडीटी नॉर्मली नो पेपर विल रिलायबल ऑन दी एनडीटी, मोस्ट प्रॉब्ली एज अ पीएचडी स्कॉलर्स आप है ये टेस्ट सीखो भाई, वन इज कुंडित, कुंडित दैट मींस ये अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी टेस्ट, नेक्स्ट सेकंड है ये हाफ सेल पोटेंशियल, ओके ना, ये दोनों टेस्ट है आपको पढ़ लेना। नेक्स्ट रिपेयर ऑफ द कंक्रीट नेक्स्ट क्लास।